Good morning, children. I think you are in a jolly mood. As I have informed you previously that your classes are going to reopen. So, today I expect most of you who are in the physical classes still yet. As all of you, I welcome to this live stream class, those who are present at home without going to school, and the class will continue, I think, till the November end, and all of the students, I expect, will enjoy both the virtual and physical classes. My dear students, you know, your lesson 8 is continuing, which tells us about a lot regarding Raghunath Murmu, Pandit Raghunath Murmu, a notable playwright, poet, and short stories. For his contribution to the Santali language and literature, he was awarded with Odia Sahitya Academy, the largest Odia civilian award for the contribution of a literature. Already you have taken 3 classes regarding Raghunath Murmu. All the 3 SGPs are discussed vividly. The comprehensive questions are done. In this class, I shall discuss about some more comprehensive questions. And the questions are of multiple choice type. Before going to the class, I want to tell you something regarding Pandit Raghunath Murmu, what you have discussed. There are 3 SGPs. In the first SGP, it is being described the birthplace of Pandit Raghunath Murmu, where he was working, and his importance in the Santal society. How he helped the nearby people from different angles, as he was the only educated person in that area. The second SGP tells us about how an old man came to him with a letter which he did not read, as it was written in Bengali script. And he asked the reason. Pandit Murmu said he knows little about Bengali, and the script is in Bengali, is not written in Santali script, because they have not their own script. They haven't their script of their own. In this paragraph also, it is described that he discovered the Santali script, which is known as Alchiki. Alchiki, Santali script. The third paragraph, third SGP, tells us about his famous play, Kherwar Veer. A foreign scholar, Martin Oran, told the particular play as Santali Mahabharat.
and he was awarded the Sahitya Odisha Sahitya Academy Award. And just before 5 years at Baripada, our beloved Chief Minister Naveen Patnaik inaugurated a hospital after his name. So that's all about the three SGPs which we have discussed previously. In this session, we are going to discuss about some more comprehensive questions which will clarify you about the text in a better manner. Children, you please go open your books, keep a notebook with you, your pen ready, and go through the first SGP silently. Then close your eyes and put your finger on the particular phrase. And he was then working at Baripada. You try. You please close your eyes and put your finger on the line. He was working at Baripada. If your finger fixes the proper line, then, but touches the proper line, then you are correct. Otherwise, you have to read it time and again. Next, another line. Raghu, can you read the letter for me? Another line. Close your eyes and put your finger. Find if you have touched the line properly. In this way, you choose several lines from the SGP 2 and SGP 3 and touch the lines. This process will be done by you at your home to know the text better. We shall go to the comprehensive questions, more comprehensive questions regarding the text. Some of the comprehensive questions are described in your textbook, but I have taken some more comprehensive questions. Dekho pila mane, eti rahichi, Raghunath would come to his village, Danbos, dash. এটি চারিটা অপশন অছি এভ্রি সন্ডে অন মকর হলিডেজ এভ্রি হলিডে এভ্রি ডে এটি কোন কোয়া যাউছি যে রঘুনাথ সদালে তাঙ্ক গাঁ কো আসুথিলে দানবোস কো আসুথিলে কোউ সময়রে আসুথিলে সবু রবিবার আসুথিলে মকর হলিডেজ মানকে আসুথিলে বা সবু হলিডেজ রে আসুথিলে বা প্রতিদিন আসুথিলে ইয়া ভিতর তুমি জানিছো ইয়া ভিতর রাইট আনসার কোন হবো সে রাইট আনসার তুমি চুজ কর এবং মু যেটা কুচি যেটা লেখুছি তাকে দেখ তুম যে চুজ করেছ বা তোমার যে প্রেডিকশন বা তুমি যা কইছ সেটা ঠিক আছে না নাই মু এটি গোল লোচি অন মকর হলিডেজ এই গোটাক পিলা মানে তুমি লেখিব এটি তুমি আগে কোশ্চিন লেখি নিও খাতা তোমার পাখে অছি সে কোশ্চিন দিয়ে কোশ্চিন কি লেখিকি তা দেহে আনসর গুড়াক লেখ নেক্সট কোশ্চিন এইটা তো মো বহিরে বি অছি দানবোস ইজ আট এ ফিউ কিলোমিটরস আওয়ে ফ্রম ড্যাশ টাউন দানবোসটা যা ভিতরে কেতটা টাউন তলে দিয়া যাইছি সে টাউন গুড়িকর না আছে কেউ টাউন ঠারু কিছু অনতি দূরে বা অল্প কিলোমিটর দূরে দানবোস টাউনটি দানবোস গাঁটি অবস্থিত লা এই কথা সে কৌছি তাঁকর যে গাঁ দানবোস সেইটা কেউ টাউন রু গোটে অনতি দূরে বা অল্প দূরতার কিছু কিলোমিটর দূরে রয়েছে এই টাউন রাজিছি রায়রঙ্গপুর কটক ভুবনেশ্বর পুরী তুমি তোমার প্রেডিকশন কর তাকে ঠিক ভাবে লেখ তাপরে মু যা লেখুছি তাকে চেক কর হ্যাঁ দেখ তোমার আনসর ঠিক আসছে না নাই
आंसर होला रायरंगपुर। द थर्ड क्वेश्चन इज पंडित रघुनाथ वाज देन वर्किंग एट डैश। पंडित रघुनाथ से समय कौटी काम करुले जेतेबेले से गाँ को जीवास करुले व्वेन वाज गोइंग टू हिज भिलेज दानबोस अन् पर्टिकुलरली अन् मकर हॉलीडेज से कौटी काम करुले तो ये चारिटा ऑप्शन देची गोटे हूँ कटक कोलकाता तापर पुरी आउ बारीपदा कौट काम करुले तुम्हें तार उत्तर लेख एवं देख तुम उत्तर ठीक आसना ना से कौट काम करुले से बारीपदारे काम करुले से समय रघुनाथ वाज दि ओनली एजुकेटेड मैन इन डैश एटा मध्य तुम बहरे देखिए लक्ष्य कर टेक्स्ट रे रघुनाथ वाज दि ओनली एजुकेटेड मैन रघुनाथ तांको अंचल रे एकमात्र शिक्षित थिले अंचल रे ना से जिले रे ना आम पूरा स्टेट रे ना आउ कोठी से कहूँ चार्टा ऑप्शन देची एजुकेटेड मैन इन डैश इन हिज एरिया ना ओडिशा ना वेस्ट बंगाल ना बिहार या भितर आम प्रॉपर आंसर टी लिखा कौ आंसर तुम जाच एटा हम इन हिज एरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन सांतल्स फ्रॉम नियर बाय विलेजेस वुड कम टू हिम विथ देयर डैश जिते से गाँ को जाऊ दानबोस को जाऊ समय सांतल्स माने तांको पाकु आसुथिले कौन नहीं आसुथिले कौ कथा नहीं आसुथिले से कथा तुम कह कौन नहीं आसुथिले ये अच्छी सांतल्स फ्रॉम नियर बाय विलेजेस वुड कम टू हिम विथ देयर डैश तांको पई उपहार आनुथिले गिफ्ट्स फूल बा फल नहीं आसुले बा किसी समस्या प्रोब्लेम्स नहीं आसुले बा पैसा नहीं आसुले कौ कथा ठीक कौ कथा ठीक व्हिच वन इज करेक्ट एटि आसला सी प्रोब्लेम्स से कौन आनुले कौन नहीं आसुले किसी समस्या नहीं आसुले जार समाधान से आशा करुले दे केम टू हिम विथ सम प्रोब्लेम्स तापर क्वेश्चन लक्ष्य कर नंबर सिक्स दे लेटर ब्रॉट बाय दि सांताली ओल्ड मैन वाज रिटन इन डैश सांताली ओल्ड मैन जो चिठीटी नहींक्री आसी पढ़ेगा दे पंडित रघुनाथ मुर्मू पढ़ी पारे कहीं से स्क्रिप्ट उपरेटा भल धारणा ना से भल भाव बुझ नथिले से दृष्टिकोण रू से स्क्रिप्ट की ठीक से पढ़ी पारे कौ स्क्रिप्ट लिखाई एटले अच्छी बेंगली स्क्रिप्ट सांताली स्क्रिप्ट हिंदी स्क्रिप्ट ओडिया स्क्रिप्ट ए चारिटा स्क्रिप्ट तुम जाच से तो सांताली स्क्रिप्ट डेवलप हो नाला कौ स्क्रिप्ट से लिखिक नहीं आसते से चिठीटी आसला जोटा हूँ मिदनापुर आम जोटा को मेदिनीपुर वेस्ट बेंगल अच्छी कौन से बेंगाली स्क्रिप्ट लिखाई ये कौन लिखा आंसर कौन लिखा रिटन इन बेंगाली बेंगली। रघुनाथ कुड नॉट रीड द लेटर बिकॉज रघुनाथ से चिठी टी पढ़ी पारे कहीं पढ़ी पारे तुमको जदि गोटे ये निहाती भाव में तमिल भाषा लिखाई गोटे चिठी दिजिव तुम पढ़ी पार कहीं पढ़ी पार बिकज तुम से स्क्रिप्ट की जाणी न भल भाव तेणु से ठीक से कथा कहूँ जे रघुनाथ कुड नॉट रीड द लेटर बिकज से कहीं पढ़ी पारे ना ही वाज बिजी से व्यस्त थे ही डिड नॉट नो बेंगली से बेंगली भाषा जान नथिले बेंगली वेल ही हेटेड दि ओल्ड मैन से जो बुढ़ा लोकटा आसला ताकू से घृणा करुले तेणु ताक मना कले पढ़ापी दि लेटर वे आर इनविजिबल कारण से जो चिठी लिखाई थी से दृश्यमान हो नाला ठीक भाव में तेणु से दृष्टि से पढ़ले आम कौ उत्तरटा ठीक आसब तेणु आम देखा तांकर कौन थी हि डिड नॉट नो बेंगली वेल बिकज हि डिड नॉट नो बेंगाली वेल। क्वेश्चन नंबर एट पिला माने लेखि नौ नोट करी इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू
एगुड़िक टे लेखिनि यहाँ तुमको कंप्रेहेनसन कंप्रेहेंड कर साहय कर टेक्सट को पूरा टेक्सट को दि डैश आस्क्ड व्हाई डिडंट राइट इन सांताल स्क्रिप्ट किए पचारा तुमको यहाँ तुम बहर अच्छी दि डैश आस्क्ड व्हाई डिडंट ही राइट इन सांताल स्क्रिप्ट किए पचारा कहीं ये सांताल स्क्रिप्ट लिखा ही बोली किए पचारा इटि ओल्ड मैन्स कजिन स्टूडेंट्स इन बार्ड मतलिया स्कूल ओल्ड मैन पचारा पर्सन हु कुड नॉट रीड द लेटर जी पढ़ी पार्लानी चिठीटी सी पचारा किए पचारा ये हूँ दि ओल्ड मैन जी नहीं आसला चिठीटी पाखकु जिते से देर पंडित रघुनाथ मुर्मू को सेत पढ़ी पारे तेणु से दृष्टि से कह डियास इयर्स आफ्टर मीटिंग दि ओल्ड मैन रघुनाथ इनभेन्टेड अल्ची की केते वर्ष पर आफ्टर 10 years तुम लिख यहाँ 10 years दि सांताल स्क्रिप्ट इज नोन आज ड्यास कोशली कन्नड अल्चिकी बेंगाली तुम जान यहाँ हूँ अल्चिकी तेणु यहाँ लिख अल्चिकी रघुनाथ हाड रिटिन मेनी प्लेज नोवेल्स एंड पोएम्स इन ड्यास लांगुएज कौ लांगुएज से लिखिंट हिंदी ओडिया सांताली बेंगाली कौ लांगुएज रे से सांताली लांगुएज रे लिखिंट बहुत गुड़े नोवेल लिखिं प्ले लिखिंट पोएम्स लिखिं रघुनाथ मोस्ट इंपोर्टेंट प्ले इज ड्यास कौटा सब इंपोर्टेंट प्ले तुम जान आगु डिस्कसन होता हूँ खेरुआर बीर एटा कौन खेरुआर बीर हु कॉल्ड खेरुआर बीर दि सांताली महाभारत सांताली महाभारत बोली क्या खेरुआर बीर कि सांताली महाभारत बोली किए कहला जड़े फरेन स्कूलर जहाँ ना हूँ मार्टिन ओरांस ये चार्टा ऑप्शन अच्छी उत्तरटा हूँ कौन मार्टिन ओर आंसर आंसर लिख रघुनाथ मुर्मू वाज अवार्डेड बाय द ओडिशा साहित्य एकेडमी अवार्ड फॉर हिज कंट्रीब्यूशन टू ड्यास से साहित्य एकेडमी अवार्ड पाई कहीं आम जानू जोड़े जिनस कथा से कहि गोटा हूँ फॉर हिज कंट्रीब्यूशन टू सांताली लांगुएज एंड लिटरेचर ये सांताली लांगुएज आउ लिटरेचर को कंट्रीब्यूशन पाई व्हाट ड्यास इज ओडिया टू लांगुएज लिटरेचर व्हाट ड्यास इज टू ओडिया लांगुएज एंड लिटरेचर रघुनाथ मुर्मू इज टू सांताली लांगुएज एंड लिटरेचर जमती रघुनाथ मुर्मू सांताली लांगुएज आउ लिटरेचर रणे फादर बिल ग्रहण कराए सेमती ओडिया लांगुएज क्या ग्रहण कराए तुम जान भल भाव में ये चार्टा ऑप्शन अच्छी गोपबंध दास मधुसूदन दास आचार्य हरिहर फकीरमोहन सेनापति ये फकीरमोहन सेनापति की मुख्यतः ग्रहण कराए गोटे ओडिया लांगुएजर फादर हिसाब से आ गोटे सर्ट पाराग्राफ तुम आम गोटे मैचिंग अच्छी या लक्ष्य कर ए मैचिंगटा ये मैच आइटम्स अंडर ए विथ आइटम्स अंडर बी ये अच्छे खेरुआर बीर के आम कौन कह लांगुएज एंड लिटरेचर ए फरेन स्कूलर सांताली लांगुएज लिटरेचर एंड ए फेमस सांताली प्ले आम क्या कनेक्ट करवा यू कनेक्ट करवा ए सांताली ए फेमस सांताली प्ले फकीरमोहन सिंह दिया क्यों किए फकीरमोहन का कंट्रीब्यूशन कौटी की थी ओडिया लांगुएज आउ लिटरेचर को फकीरमोहन कंट्रीब्यूशन थिला जस्ट लाइक मार्टिन ओरांस से कौन ना मार्टिन ओरांस होती जन फॉरेन स्कॉलर रघुनाथ मुर्मू सेमती कंट्रीब्यूशन थिला कौटी की ना सांताली लांगुएज आउ लिटरेचर को आम एमती मैच कली तुम्हें या भल भाव लक्ष्य कर तुम बही रेटा देमें एमती मैच कर आनादर जिनस अच्छी तुम पाखे हियर आर सम लाइन्स बिलंग टू डिफरेन्ट एसजीबीज अफ दि टॉपिक रिलेट दि लाइन्स टू दि डिफरेन्ट एसजीबीज जमी मुझे गोटे करदे तुम्हें गोटे लाइन अच्छी गोटे एसजीबी सहित करदे रघु क्यान यू रीड दिस लेटर फॉर मी या जमी कहटा एसजीबी वन को रिलेट करमती सरी अंकल आई क्यांट रीड इट या कौ एसजीबी के रिलेट करा आम जेनराली एसजीबी टू को रिलेट करमती हिज मोस्ट इंपोर्टेंट प्ले इज खेरुआर बीर एटा एसजीपी थ्री एटा एसजीपी थ्री के रिलेट करी हाड रिटेन मेनी प्लेज नोवेल्स एंड पोएम्स इन सांताली एटा मध्य एसजीपी थ्री के रिलेट करुची
दि स्क्रिप्ट इज नोन आज अल्चिकी एटा कोटा रिलेट एस जि पी टू को रिलेट करुटा एस जि पी टू रे अच्छी ही वाज देन वर्किंग एट बारिपदा एटा एस जि पी वन अच्छी तुम्हें एगुड़िक भल भाव देख बारंबार बारंबार भिडटे कि अन् पढ़ी जो कंप्रेहेनसीव क्वेश्चन गुड़ाक करागला लिख तुम खातार खाता लेखिकी तार आंसर गुड़ा कर तुम अभ्यास भल हम एवं ये विषय टी भल भाव जापर यापर तुम यही क्लास की ये जो पंडित रघुनाथ मुर्मूर आउ अनेक गुड़े पोस्ट रीडिंग आक्टिविटीज अच्छी आमर सार आ मैडम मैंने सब जिनस गुड़ कंटिन्यू कर रखिए तुम्हें धर्जर सहित जो मैंने अंत शुणुल से तुमको धन्यवाद आनोध करी तुम्हें बोथ फिजिकाल क्लास सहित भर्चुआल क्लास कर चेष्टा कर अन्न मानक एयार करने धन्यवाद।